મહાલક્ષ્મી મેઘવાડ પંચાયત વિભાગ દસ દ્વારા મહાલક્ષ્મી રેસકો એક સાથે પચીસ સમૂહ લગ્ન આયોજન કરવામાં આવ્યું હતું જ્યાં અંદાજ મુજબ બાર હજાર જેટલા લોકો હાજર રહ્યા હતા મુખ્ય અતિથિ તરીકે માજી કેન્દ્રીય મંત્રી શ્રી મિલિંદ દેવરાજીએ પણ હાજરી આપીને નવ દંપતીઓને આશીર્વાદ આપ્યા હતા સાથે સાથે શ્રી સુનિલ સિંદે સાહેબ શ્રી મંગલ પ્રતાપ લોધા શ્રી અબુ આઝમીજી શ્રી સચિનભાઉ આહિર અને શ્રી મુકેશભાઈ જૈન એ પણ ઉપસ્થિત રહી આશીષ આપ્યા હતા જેમ સાકર વગર મીઠાઈ અધૂરી છે એમ ઢોલ અને તાલ વગર લગ્ન અધૂરા છે તો મિત્રો આ શુભ પ્રસંગે શ્રીજી બિટ્સ દ્વારા મ્યુઝિકના તાલે લોકોને ઝુલાવ્યા હતા આ સમૂહ લગ્નમાં દલિત મિત્ર મંડળના કાર્ય સમ્રાટ શ્રી ગોવિંદભાઈ પરમારે એમની દીકરીના લગ્ન સમૂહ લગ્નમાં કર્યા હતા સાથે દલિત પેન્થરના કાર્યાધ્યક્ષ શ્રી નીતિન પરમાર પોતે આ સમૂહ લગ્નમાં લગ્નગ્રંથિથી જોડાયા હતા અહીં મુંબઈથી લઈને સુરત સુરેન્દ્રનગર અને સોલાપુરથી પણ લોકો એ ભાગ લીધો હતો અરે આ બધામાં પ્રચાર માધ્યમને કેમ ભૂલાય ઇકો ફાઉન્ડેશન તથા યુવા મેઘવાળ સેનાએ ખૂબ જ સાથ સહકાર આપ્યો અને આ સમસ્ત પ્રોગ્રામ ઓમ ફોટો આર્ટ્સની તરફથી લાઈવ પ્રસારણ કરવામાં આવ્યો હતો कोटि समप्रभा निर्विघ्नं कुरु देव सर्वकार्यु से माता चंदर माने जुम जुम जा चलवागे जिथां टिया हो what बग़ thank you घवाल समाज हर हमेश करती है पूरे मुंबई लेवल पे करती है सिक्सटी नाइन हमारी जो पंचायत है ना उसको साथ में लेके करती है लेकिन इस बार मेरे बड़े भाई श्री, श्रीमान मफतलाल चौहान ने उन्होंने ये चीज को अपने जहन में लिया कि ये हम अपने स्थानिक लेवल पे और हम अपने जितने भी हित चिंतक है जितने भी अपने नजदीकी लोग हैं कोई भी पार्टी के लोग हो लेकिन हर हमेश वो हमको मदद करते हैं मिलिंद देवरा जी हो सचिन आयर हो प्रगति फाउंडेशन के कौशिक भाई हो सुशीबेन शाह हो हमारी नगर सेविका अरुंधति दुर्वरकर हो ये सारे के सारे हमको हर हमेश मदद करते हैं इनकी मदद और इनके साथ में रह के हमने ये डिसाइड किया कि हम लोगों को इनकी जो शादी है वो शादी हम निःशुल्क रूप से कराएंगे जिस क्योंकि हमारे जैसे समाज में कम से कम एक शादी के लिए छः लाख रुपये की खर्चा हो जाता है तो अगर पच्चीस के लिए हम देखें तो हमने ये ये समाज का डेढ़ करोड़ रुपया बचाया है और हमने ये सोचा है कि ये डेढ़ करोड़ रुपया आगे जाके हमारे समाज को एजुकेशन में और शिक्षण में ये डेढ़ करोड़ रुपया मिलेगा और उसी से हमारे आने वाली पीढ़ी को हमारे जो बच्चे हैं वो आगे से डॉक्टर इंजीनियर और एम करके अच्छी तरह ये अपना कर सकते हैं इसको ध्यान में रख के हमने ये साम, सामाजिक और समूह विवाह का आयोजन किया है जितने भी हमारे हित चिंतक है मिलिंद देवरा सर कौशिक भाई हो सुशीबेन शाह हो या सचिन आयर ये हमको आगे भी साथ दे के हम इससे भी ज्यादा ये इस बार 25 का किया है और ये शॉर्ट पीरियड था हम आगे भी कोशिश करेंगे कि पच्चीस नहीं फिफ्टी वन और वन तक भी हम ये चीज़ को पहुँचाए मेघवाल समाज ये काम सालों से करते आ रही है और बहुत अच्छा काम है जो गरीब लोग होते हैं उनके लिए बहुत अच्छी सुविधा हो जाती है कि जब एक साथ शादी होती है तो मेघवाल समाज उनको फंड करते हैं तो काफ़ी खर्चा बच जाता है तो उसी हिसाब से उनके आगे विवाह में वो पैसा काम लगता है शादी के बाद भी पैसे के काम लग जाते हैं श्री महालक्ष्मी मेघवाल पंचायत की जो पेटा समिति है समूह लग्न समिति 2019 जिसके मैं जनरल सेक्रेटरी हूँ हंसा मारू और ये सोच हमारी हमारे पंचायत की है कि जहाँ पे इतने सारे महंगी शादियाँ होती है कुछ कपल्स ऐसे भी है जो अफोर्ड कर सकते हैं और कुछ लोग ऐसे भी है जो बिल्कुल अफोर्ड नहीं कर सकते लेकिन अगर समूह लग्न में साथ में पार्टिसिपेट करके घर के परिवार के लाखों रुपए बचाए जाते हैं तो वही लाखों रुपए आज एजुकेशन में लग सकते हैं आज मेडिकल की सुविधाएं जो बहुत महंगी हो गई है तो उसमें वो पैसे लग सकते हैं तो अगर दूसरा खर्चा ज्यादा नहीं करके समूह लग्न करके अगर हम लोग अच्छी तरह से उसका आयोजन करें तो काफी पैसे बचाए जा सकते हैं और इसीलिए ये सोच हमारी थी और हम लोग ये करते आए ये आयोजन हमारा कम से कम चार महीने का आयोजन है चार महीने के आयोजन में पुलिस डिपार्टमेंट फायर ब्रिगेड डिपार्टमेंट ट्रैफिक पुलिस डिपार्टमेंट बीएमसी डिपार्टमेंट और रेस्कोस अथॉरिटी की मदद से ये सब हो चुका है मतलब हो पाया है नहीं एक्चुअली हम लोग ने 25 का टारगेट ही रखा था कि हम 25 के ऊपर 26 सिक्स आएंगे तो नहीं करेंगे चार महीने के अंदर अंदर का आयोजन था अगर हमारे पास ना आयोजन छः आठ महीने का होता तो हम लोग पहले से ही ज़्यादा कपल्स डिक्लेयर कर सकते थे ट्वेंटी के ऊपर आए तो हम लोग ले लेते हैं उनको लेकिन हमने का का टारगेट टारगेट। रखा था लेकिन आगे हम का मैं खास करके श्री महालक्ष्मी मेघवाल पंचायत के हंसा मारू मफत लाल चौहान और हेमंत भाई का भी बहुत आभार व्यक्त करना चाहता हूँ उपस्थित सभी मैरिड कपल्स की ओर से धन्यवाद दिया, લગ્ન કરાવ્યા એ માટે હું ખૂબ ખૂબ આભાર માનું છું અને આવી જ રીતે સમાજના બધા દીકરા દીકરીઓ માટે આવી રીતે કરતા રહો અને વીર મેઘમાયા આગળ વધે એવી અમારી દુવા છે અને ખૂબ ખૂબ આભાર અમારી જેવા પચીસ જોડાઓને લગ્ન કરાવ્યા માતાજી બધાને સુખી રાખે ધન્યવાદ લાઇક શેર અને સબસ્ક્રાઇબ કરવાનું ભૂલતા નહીં